আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। ইন্নাল হামদুলিল্লাহ নাহমাদুহু ওয়া نستাইনু মা ইয়াহদিহিল্লাহু ফালা মুদল্লা লাহ ওয়া মা ইউযলিলু ফালা হাদিয়া লাহ ওয়া আশহাদু আল্লা ইলাহা ইল্লাল্লাহু ওয়াহদাহু লা শারীকা লাহ ওয়া আন্না মুহাম্মাদান আবদুহু ওয়া রাসূলুহু। ইয়া আইয়ুহাল্লাযীনা আমানু তাকুল্লাহা হাক্কা তুকাতিহি ওয়া লা তামুতুন্না ইল্লা ওয়া আনতুম মুসলিমুন। يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنك لعلى خلق عظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد। اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد। صدر محترم علماء کرام بزرگو دوستو ساتھیو خواتین اسلام اور پیارے بچوں میں نے سورہ قلم سورہ نمبر 68 کی آیت نمبر 4 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے۔ آج میرا ٹاپک ہے عنوان ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق۔ سب سے پہلے اللہ رب العالمین کا بے انتہا شکر اور احسان ہے کہ رات کافی ہونے کے باوجود بھی یعنی رات کے 2 بج چکے ہیں اتنی بڑی تعداد میں آپ لوگ یہاں جمع ہیں۔ آپ کے اپنے علاقے کے اپنے جھارکھنڈ کے سب سے بڑے مدرسے کی یہ محبت نہیں تو اور کیا ہے۔ اللہ قیامت تک آپ لوگوں کے مدرسے کے تعلق سے، دین سے محبت کے تعلق سے، قرآن و حدیث سے محبت کے تعلق سے اس محبت کو اللہ برقرار رکھے۔ زور سے بولیے آمین۔ کل بھی میں نے اپنی تقریر جب شروع کی تھی تو اپنے مرحوم صدر صاحب کے لیے دعا کروائی تھی، آج بھی میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ سب ان کے لیے دعا کیجئے۔ امید علی صاحب کے لیے اللہ تعالیٰ ان کی قبر کو نور سے بھر دے۔ زور سے بولیے آمین۔ اللہ تعالیٰ ان کے گناہوں کو معاف فرمائے آمین۔ اللہ جنت الفردوس میں جگہ دے آمین۔ کل میں نے اپنی بات شروع کی تھی کہ ان کی بیٹی جو صغیرہ ہے وہ قرآن کی حافظہ بن کر کبیرہ ہو گئی ہے، یعنی اس نے بڑا نام کمایا ہے اور الحمدللہ آپ لوگوں نے ان کو بہت آشیرواد دیا۔ آشیرواد دیا مطلب کل آپ لوگوں نے الحمدللہ 3500 روپے کا انعام بھی دیا تھا اور آج آپ لوگوں نے ان کو کتنا انعام دیا ہے یہ مجھے پتہ نہیں ہے۔ تو یہ پوری برادری کے لیے ایک فخر کی بات ہے کہ الحمدللہ ایک بیٹی قرآن کی حافظہ ہو گئی۔ تو میرے بھائیو آئیے آج میں دوسرے ٹاپک پر میں آپ سے بات کرتا ہوں، وہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے رہتے تھے، ان کا ویوہار کیسا تھا، ہمارا اور آپ کا اخلاق کیسا ہے، ہمارا اور آپ کا طور طریقہ کیسا ہے، ہم لوگوں سے کیسے ملتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق اصولی تھا، ہمارا اور آپ کا اخلاق مطلبی ہے، یعنی مطلب ہے تو سٹ گئے اور مطلب ختم ہو گیا تو ہٹ گئے، ہے ہی نہیں، مطلب ہے تو سٹ گئے اور مطلب ختم ہو گیا تو ہٹ گئے، سامنے آتے ہیں تو کترا کے نکل جاتے ہیں، سامنے آتے ہیں تو کترا کے نکل جاتے ہیں، ہائے موسم کی طرح لوگ بدل جاتے ہیں۔ وقت کب بدل جائے کسی کو پتا نہیں، موسم کب بدل جائے کسی کو پتا نہیں، انسان کب بدل جائے کسی کو پتا نہیں، یہ تین چیز کب بدلی ہو جائے جھٹکے میں کسی کو کوئی پتا نہیں۔ تو ہمارا اور آپ کا اخلاق مطلبی ہے، ہم کو جس سے مطلب ہوتا اس سے سٹتے ہیں اور جہاں مطلب ختم ہو گیا تو ہٹتے ہیں۔ میرے بھائیو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق اصولی تھا، تو آئیے ہم اور آپ چلیں تو پہلے ہم گھر سے شروع کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں کیسے رہتے تھے۔ آج کل ہم اور آپ باہر تو بہت اچھے دکھتے ہیں، آج کل ہم اور آپ
बाहर तो बहुत अच्छे दिखते हैं लेकिन घर में अच्छे नहीं है। और तीन चीज याद रखिएगा, घर वाली यानी बीवी, आपका नौकर, आपका पार्टनर और आपका पड़ोसी, ये चार चीजें। अगर आपके बारे में बोले कि आप अच्छे हैं तो आप अच्छे हैं, और अगर आपके बारे में बोले कि आप बेईमान हैं तो आप बेईमान हैं। आइए हम धीरे धीरे चलते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में कैसे हैं, घरवाली के साथ कैसे हैं? पहले ये बता दूं कि पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा अगर किताबें लिखी जा रही है और क़यामत की सुबह तक लिखी जाती रहेगी, वह है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अपने वालों ने भी लिखा, गैर मुस्लिमों ने भी लिखा है। आप में से जो लोग स्कूल में पढ़ते हैं एक किताब जानते होंगे, द हंड्रेड, जो लोग स्कूल में पढ़ते हैं या नेट पर सर्च कर, द हंड्रेड यानी दुनिया के वो 100 लोग जिनका दुनिया पर प्रभाव बहुत ज़्यादा है यानी दुनिया पर असर छोड़ा है। ये माइकल हार्ट है। माइकल हार्ट क्रिश्चियन है यानी मुसलमान नहीं है। जो माइकल हार्ट ने एक किताब लिखी द हंड्रेड, और उसमें नंबर वन किसको रखा है? उस किताब में नंबर वन पर हम सब के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रखा है। इसलिए इंग्लिश में उन्होंने लिखा, बट ही वॉज द ओनली मैन इन हिस्ट्री हु वॉज सुप्रीमली सक्सेसफुल ऑन बोथ द रिलीजियस एंड सेकुलर लेवल्स। बात आई समझ में? अरे आई कि नहीं आई? आई। बट ही वॉज द ओनली मैन इन हिस्ट्री ही वॉज सुप्रीमली सक्सेसफुल ऑन बोथ द रिलीजियस एंड सेकुलर लेवल्स। बोलिएगा, अरे मौली साहब बहुत इंग्लिश बघाड़ रहे हैं आप। आप ही को इंग्लिश आती है क्या? है ना? अरे वो एक है ना शेर, क्या है तो, उर्दू हिंदी वाला कुछ है ना, उर्दू है कुछ कुछ हिंदी है खेल, अरबी निकाले चरबी, उर्दू और क्या है शेर, भूल गया मैं, कुछ याद है? हिंदी सही, उर्दू निकाले ये अरबी निकाले चरबी और उर्दू जो है ये सब खेल, लेकिन हिंदी, उर्दू है कुछ कुछ हिंदी है खेल। ये जबान सीखना भी बहुत जरूरी है। आजकल हम और आप जबान नहीं सीखते हैं, इंग्लिश की वजह से हम और आप हर जगह मार खा रहे हैं। अब क्या हो रहा, बहुत सारी योजना सरकार की तरफ से आती है और इंग्लिश ही में भरना है, और अगर टिकट निकालना हो तो इंग्लिश ही में भरना है। एक आदमी मिला मुझे स्टेशन पे अभी एक दो दिन पहले, मौली साहब भर दो। बोला भैया हम भर देते हैं इस शर्त पर कि आइंदा आप दूसरा का भरिएगा, क्योंकि तो जब तक दूसरे से भरवाते रहिएगा तो भरने वाले कब बनिएगा? मेहनत कीजिए, सीखिए। तो बताना ये था कि वो क्रिश्चियन है, उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में एक किताब लिखी है। मेरे भाइयों, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मर्तबा कितना ऊंचा है। आइए कुछ चीज़ें सीखते हैं और हम और आप अपनी ज़िंदगी में ले आते हैं। तो पहले घर में घुसते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में कैसे थे और घर वाली के साथ कैसे थे। सही बुखारी किताबुल अज़ान हदीस नंबर 676, उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कहती हैं, कान यकूनु फी मेहनत अहली फ़ैदा हज़रत सला खरजा इला सला, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब घर में होते तो घर वाली का हाथ बटाते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब घर में होते तो घर वाली का हाथ बटाते। आज अगर हम और आप घर में घर वाली के साथ मिलके काम करेंगे तो लोग क्या कहेंगे? जोरू का गुलाम हो गया, बीवी का नौकर हो गया। बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे? आ रही ना उर्दू समझ में? मेरे भाइयों, जब हम और आप घर पे रहें तो घर वाली का हाथ बटाएं। मतलब आज मैं खाना बना लूंगा, पोछा लगा लूंगा, और एक बात पते की बता दूं, जिसका भी पेट निकला हुआ है पेट, उसका इलाज बहुत बेहतरीन है। घर पे पोछा लगाना शुरू कर दीजिए। अब देखिए, वो फिर लोग बोलते हैं, अरे मौली साहब आप हंसाते हैं। मैं हंसाता हूँ ना? मैं हंसाता हूँ ना मैं फंसाता हूँ, आईना दिखा देता हूँ। जिनका भी पेट निकला हुआ है कल से वो घर में पोछा लगावे।
एक महीने के बाद हमको फोन करे कि मौली साहब मेरा पेट अंदर चला गया, क्योंकि मोहतरमा साहिबा का जरा बोझ हल्का हो जाएगा, अहलिया साहिबा का। आप घर में रहकर अगर खाना बनाना सीख जाएंगे तो आपकी इज्जत बहुत होगी। अब नजीर भाई तो यहाँ है ये नहीं है, है क्या, कहाँ है नजीर भाई? अच्छा, नजीर भाई को खाना बनाना बहुत अच्छा आता है, लेकिन वो घर में अपनी बीवी को बना के खिलाते हैं कि नहीं खिलाते ये पता नहीं, लेकिन उनके पास एक इतना बेहतरीन फन है कि अपनी बीवी को नचा सकते हैं। ज्यादा कुछ बोलने का नहीं, मुझे भी खाना बनाना आता है। तो मेरे भाइयों, एक ऐसी चीज आप सीख लीजिए, फायदा ही फायदा है। तो घर में रहकर घर वाली का साथ दीजिए और उनको बड़ा अच्छा लगता है। ये अलग बात है कि आपके काम में कुछ कीड़ा निकालेगी, क्योंकि उनका काम नंबर वन है। तो इसलिए आप उनके साथ रह के काम कीजिए, और आप अगर साथ देंगे घर में तो उनको बड़ा अच्छा लगेगा। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। तो आज से ही जब घर जाइएगा, अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम, एक नया नौकर आ गया है। अरे भाई, घर का काम करना शर्म की बात है क्या? मैं करूंगा घर का काम, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर सकते हैं तो हम और आप कर सकते हैं कि नहीं? आराम से कर सकते हैं। और आप रोटी बेलना भी सीख सकते हैं, दाल बनाना भी सीख सकते हैं, सालन बनाना भी सीख सकते हैं, भात बनाना भी सीख सकते हैं। सीखिए, आपकी इज्जत बहुत बढ़ जाएगी कि माशाल्लाह माशाल्लाह, शौहर हो तो ऐसा, आ मियाँ हो तो ऐसा, फलाने जैसा क्या खाना बनाते हैं, सुभान अल्लाह। यह अलग बात है कि उनका खाना हमेशा अच्छा रहेगा, अपना वाला जरा दब रहेगा। तो मेरे भाइयों, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत यह है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में अपनी बीवी का हाथ बटाते। इतना ही नहीं, हाथ बटाते, उसके बाद क्या हुआ, जब अजान होती तो निकल जाते। अब नमाज के लिए जाना है, अब घर वाले की कोई खिदमत नहीं, काम वाम कुछ नहीं, चले जमात के साथ नमाज में। यह है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक तो ऐसा है कि अगर बीवी नौकर के सामने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ काम कर दे, यानी नौकर सामने खड़ा है और कुछ बोल दे या कुछ काम कर दे, ऐसा लग रहा कि शान घट जाएगी, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बर्दाश्त कर लेते। अब मैं एक मिसाल देता हूँ। मिसाल के तौर पर मैं अपनी बीवी के सामने हूँ, मेरा नौकर आया या किसी का नौकर आया, कोई काम लेकर आया या कोई सामान लेकर आया, तो या फिर कभी कभी घर में मेहमान आते हैं। जब घर में मेहमान आते हैं तो बड़ा मसला हो जाता है। वो क्या, अगर होम मिनिस्टर को, यानी घर की जो आपकी बीवी है, वाइफ है, अगर आपने पहले से उनको फ़ोन करके नहीं बताया है तो मसला गड़बड़ हो जाएगा। उसमें भी मेहमान दो तरीके के होते हैं। अगर उनकी तरफ का मेहमान आ रहा है तो बताने की ज़रूरत है। उनकी तरफ का मतलब ससुर जी आ रहे हैं, सासू माँ आ रही हैं, और साली अगर आ रही हैं, साला अगर आ रहा है तो ज़रा मसला हो जाता है, लग रहा है कुछ ना कुछ गड़बड़ी है। लेकिन साली अगर आ रही है तो मुस्कुराहट ज़्यादा बढ़ जाती है कि नहीं, और सासू माँ आ रही हैं तो माशाल्लाह, ससुर जी आ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, है कि नहीं। लेकिन अपनी तरफ का अगर कोई आए, जैसे हमारे अब्बा आ गए, अम्मी आ गई, आ रही है, और अगर हमारी बहन आ गई तो बहुत दबे लफ्जों में पूछना, आ रही है, लाऊं क्या? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक देखिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक कैसा है, कितना प्यारा है, कितना अच्छा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी एक बीवी के घर पे हैं, दूसरी बीवी ने गिफ्ट भेज दिया। सही बुखारी किताब ने कहा, हदीस नंबर 5225। अब जब बीवी के सामने गिफ्ट भेज दिया, कुछ तोहफा भेज दिया, तो नौकर के सामने ही उस बीवी ने प्याले ही को तोड़ दिया। अब इसमें बहुत अहम पॉइंट है, मैं आपसे पूछता हूं, आपके नौकर के सामने या किसी बच्चे के सामने या किसी मेहमान के सामने आपकी बीवी आलू प्याज फेंक दे तो? कभी कभी हो जाता है ऐसा, मेहमाने के सामने वो चिल्लाने लगती है, उनको रहा नहीं जाता, तो उस वक्त क्या करेंगे? तो कितने लोग मार देते हैं, गुस्सा कर लेते हैं, नहीं, उस वक्त संभालना पड़ेगा।
क्योंकि वो कब उसका दिमाग घूम जाए उसको हैंडल करना आपको आना चाहिए, और जब मेहमान आए या कोई आए तो उस वक्त और भी मसला बढ़ सकता है। अब ये नौकर के सामने बर्तन टूट गया है, अगर हमारे और आपके नौकर के सामने बीवी बर्तन तोड़ देती तो हम उनका देहात तोड़ देते, अरे ये क्या बेइज्जत कर दी तू, अरे जरा अंदर कर दी, ये क्या मेरे नौकर के सामने मेरी बेइज्जती करा दी तूने, है कि नहीं सा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक देखिए, जब बर्तन टूट गया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाना उठा लिया। आज हमारे यहां क्या है, कितने खाने बर्बाद हो रहे हैं मेरे भाइयों, दुनिया में बहुत सारे लोग भूखे हैं, फेंके हुए खाने अगर उनको मिल जाए तो उनकी जिंदगी बन जाए। शादी ब्याह में हम और आप जितना खाते नहीं उससे ज्यादा फेंक देते हैं, फेंकते कि नहीं फेंकते, तो इससे पता चला जो खाना गिर जाए उसको उठा लीजिए क्योंकि उस खाने में बरकत है, और अगर गंदगी लगी हुई है तो उसको साफ कर लीजिए, लेकिन लोग साफ नहीं करते। पूरे खाने में बरकत नहीं है, पूरे खाने में बरकत नहीं है, वो बरकत कुछ ही खाने में है, हो सकता है जो गिर गया उसी में हो, तो जब खाना उना कहीं भी गिर जाए उसको उठा लीजिए, कोई सामान खाने पे उठा लीजिए, साफ कर लीजिए, खा लीजिए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, खाने को खुद अपने हाथ से उठा रहे, ये भी नहीं कहा चल तू उठा, फोड़ दिया है चल उठा। तो अगर घर पे आपकी वाइफ आलू प्याज फेंक दे या सामान फेंक दे और तोड़ ताड़ दे तो टेंशन में ना आइएगा। जैसे वो खाना पकाने वाला होता ना, पहले होता था, अब तो स्टील का आ गया, पहले क्या होता था मट्टी का होता था, ले उठा के पटक दिया, तो अगर ऐसी पटक दिया उठा के कुछ तोड़ दिया तो हमने और आपने गुस्सा नहीं करना। अब जिनकी शादी हो गई है वो ज्यादा जानते हैं, और जिनकी अभी होने वाली है तो उनको ऐसे तैयार रहना पड़ेगा कि अगर ऐसी खोपड़ी की बीवी मिल गई जो फोड़ देती है तो कभी ऐसा भी ना हो कि सर को ही फोड़ दे, तो टेंशन नहीं लेने का, एकदम प्यारे अंदाज से समझाइए जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, खाना उठाया एक बर्तन में रखा, नया प्याला मंगाया और अपनी बीवी के बारे में कहा गारत उम्मकुम, तुम्हारी माँ को गैरत आ गई है इसलिए ऐसा किया, वरना नहीं करती, क्योंकि दूसरी बीवी ने इनकी बारी में भेज दिया खाना इसलिए उन्होंने तोड़ दिया। तो मेरे भाइयों ये सब जो पॉइंट है हमको अपने घर में अप्लाई करना पड़ेगा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक तो ऐसा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी अपनी बीवी को नहीं मारा ना नौकर को मारा। अल्लाह अकबर, जो बात मैं करने जा रहा हूं, बहुत सारे भाई ऐसे हैं जो ये सोच रहे हैं अरे मौली साहब ये क्या बोल रहे हैं आप, मौली साहब यह क्या बोल रहे हैं आप। पहले लोग अपनी बीवी को हरवाही पैना से मारते थे, हरवाही पैना जानते हैं आप लोग, ये अक्खर बिहारी लैंग्वेज है, जानते हैं हरवाही पैना, नहीं जानते, अरे बैल सबको जो हांकते हैं उसको जो मारते थे, बैल को जो हांकते थे उसको क्या बोलते हैं, वो सांटा वाला होता था ना लंबा, और उसमें तीन चार मारते थे खटाखट या फिर लंबी लकड़ी रखते, बैल को मार के भगा रहे हैं। पहले लोग कुछ लोग ऐसे थे जो अपनी बीवी को गाली भी देते थे और उस डंडे से मारते भी थे, लेकिन अब ये अल्हम्दुलिल्लाह कम हो गया है। क्यों, इसलिए कि बीवी ने ही उस आदमी को खरीदा है, उनके अब्बा ने खरीदा है, तो मारेंगे कैसे, ये खुद ही मार देगी, और चल ही रहा, ज्यादा कुछ बोला एक मारा तो दो मार देती है, चल रहा है। और बेलन तो है ही है, बेलन घर पे है, बेलन उठाया और दे दिया, इसलिए ज्यादा मारपीट नहीं करने का। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक क्या है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक तो यह है, सही मुस्लिम किताब अल फजाइल, मा ज़रबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शैयन क़त्त बियदिही वला मरातन वला खादिमन, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी अपनी किसी बीवी को नहीं मारा ना किसी नौकर को मारा। अब मेरा सवाल है आप लोगों से, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कितनी बीवियाँ थी, बहुत आसान है, एक तो थी नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, पांच, छ, सात, आठ, आए सो रहे हैं आप लोग, सात दे रहे हैं,
ग्यारह है ना, और ग्यारह में से एक, ग्यारह में से एक अलिफ कम कर दीजिए यानी एक को कम कर दीजिए, कितना बचेगा? लिखावट में क्या होता है, दो एक एक होता है, उसमें से एक को काट दीजिए तो कितना बचेगा? एक। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग्यारह बीवियों के नाजो नखरे बर्दाश्त कर रहे हैं और हम और आप एक के भी नाजो नखरे बर्दाश्त कर पा रहे हैं। अब कितने लोग मन ही मन में सोच रहे हैं, एकदम उनके मन में घूम रहा है, अरे मौली साहब पहले की औरतों का क्या कहना, आजकल की तो एकदम उल्टी खोपड़ी की है, सभी मालूम है, दिमाग में घुमा रहे कि नहीं घुमा रहे, पहले की बड़ी अच्छी थी इसलिए मारपीट नहीं होता था, और आजकल की पूछिए मत। और आजकल लोग बोलते हैं ज़्यादा कुछ बोलने का नहीं, दिमाग सीधा कर दूंगा, तो वो भी बोलती है ज़्यादा कुछ बोलिएगा नहीं, जबान निकाल लेंगे आपका, कहाँ से पगला के सर अब्बा ने लगा दिया, कौन सा पागल आदमी आ गया। याद रखिएगा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरीका बताया है उस तरीके के साथ ही आप औरत का दिल जीत सकते हैं। अपनी बीवी का दिल जीतिए। आजकल हमारे और आपका अखलाक बहुत खराब है, सख्ती से काम नहीं चलता, नरमी से और प्यार से, डंडे से काम नहीं चलता, प्यार से काम चलता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिल में उतर जाते थे और हम और आप दिल से उतर जाते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिल में उतर जाते थे और हम और आप दिल से उतर जाते हैं। अब मेरा सवाल है आपसे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक इतना अच्छा है, तौर तरीका इतना अच्छा है कि बीवी भी तारीफ कर रही है, हमारे और आपका अखलाक ऐसा है कि बीवी भी तारीफ करे ना? नहीं, असल में हम भी तारीफ नहीं करते हैं। माशाल्लाह क्या लग रही हो, सौ में से एक हो, आपके हाथ का जो मुर्गा है बना हुआ और आपके हाथ की जो दाल है, पूछिए मत, दाल इतनी अच्छी है तो बनाने वाली कितनी अच्छी होगी, सुभान अल्लाह। सबसे अच्छा मेरा साला है, ये पते की बात बता रहा हूं जो लोग शादीशुदा हैं, सबसे अच्छा मेरा साला है, मेरा साला मतलब ये बोलते रहने का घर में, सबसे अच्छे मेरे ससुर जी हैं, सबसे अच्छी मेरी सासू माँ है, सासू माँ हो तो ऐसी कैसी, मेरी सासू माँ जैसी, ससुर जी हो तो ऐसे कैसे, मेरे ससुर जी जैसे। अगर आप 10 दिन तक ये गुण गाते रहेंगे, माशाल्लाह रोटी बड़ी अच्छी बनी है, सालन बहुत अच्छा बना है, फिर आप जो करवाना चाहे करवा सकते हैं आराम से, और ये गुण गाते रहिए, वाह वाह क्या है मेरा साला। लेकिन साले का नाम सुन के खुन्नस आ जाता है, साला तरीका ऐसे बोलते हैं जुमला, ऐसा खुन्नस जितना है उसमें बर्दाश्त करने का, माशाल्लाह आपका भाई कितना अच्छा है, सुभान अल्लाह माशाल्लाह। और लेकिन एक बात है साले में, साला ऐसा है जब हम और आप बीमार पड़ते या कहीं मुसीबत में रहते तो मुसीबत में पहले साला ही आएगा, वो अपनी बहन की वजह से, या आपका भाई आएगा कि भाई मेरा भाई मुसीबत में है, ये अलग बात है कि हमने भाई बहन सबसे रिश्ता नाता तोड़ लिया मेरे भाइयों, तो पता ये चला हम और आप भी जब घर के अंदर रहें तो तारीफ करें, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बीवियों की तारीफ करते थे। हदीस सही बुखारी किताब फजाइल अस्हाब नबी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया अय्युन नास अहब्बु इलैक, आप सबसे ज्यादा किससे मोहब्बत करते हैं, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आयशा, कि मुझे आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से बड़ी मोहब्बत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी है। आज हमें और आपसे पूछा जाए अच्छी कौन लगती है, तो अक्सर लोगों के मन का जवाब मैं बता ही देता हूं, पड़ोसन बड़ी अच्छी है, भाभी बड़ी अच्छी है, देखिए मेरी उर्दू जरा खराब है लेकिन पैगाम खराब नहीं, पड़ोसन बड़ी अच्छी है, भाभी बड़ी अच्छी है, कौन सा पगला आदमी इससे शादी कर लिया, भाभी कितनी अच्छी है पड़ोस वाली, और मेरी साली तो और सबसे ज्यादा अच्छी है, और बीवी कहां से उल्टी खोपड़ी की मिल गई है समझ में नहीं आ रहा,
लेकिन सामने उनके बोल नहीं पाते, जहां बोलिएगा राख निकालेगी और जबान को मुंह के अंदर घुसा के पूरा निकाल लेगी। नहीं वहाँ नहीं गलत। मेरे भाइयों तारीफ करना सीखिए, मेरी बीवी सबसे अच्छी है, लाखों में एक है। लोग झूठी झूठी तारीफ करते, कौन सी? आप कहें तो सितारे तोड़ लाऊं आसमान से, उसको लाने की जरूरत नहीं है। आसमान के सितारे को तोड़ के लाने की जरूरत है ही नहीं है, ये खुद ही सितारा घर में मौजूद है, तो कहां से आप तोड़ के लाइएगा। कभी आप उनके कपड़े की तारीफ कीजिए, माशाल्लाह आपके ऊपर इस कलर का जो कपड़ा है बहुत अच्छा जमता है, पूछिए मत कहां से लाई है। अच्छा वो शायद ससुर जी दिए हैं, अच्छा वो सासू माँ ने दिया होगा, क्योंकि तो मैं तो च्वाइस नहीं कर पाता हूं। और आप जब भी मार्केट जाती हैं, सुभान अल्लाह, सासू माँ ने आपको कितना अच्छा सिखाया है, सासू माँ ने रोटी बेलना कितना अच्छा सिखाया है, और ज्यादा कुछ इधर उधर कीजिएगा तो फिर वहीं से बोल देगी आपको भी। इसलिए जरा प्यारे अंदाज से कंट्रोल करना बहुत जरूरी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक से मिला है, सबसे ज्यादा किससे मोहब्बत है? आयशा से। आपको ये बात कितनी खराब लग रही है, बोले ऐसा, बोले हाँ तो है, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चे लोगों के साथ कैसे थे, आज हम और आप बच्चे लोगों के साथ कैसे हैं? प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हैं, नवासी है, वो तो अपने नवासे को लेकर मस्जिद में आते हैं। सूरह नसा किताब तदबीक हदीस नंबर 1141, हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु या हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मगरिब आयशा की नमाज में लेके मस्जिद में आ गए। शद्दाद बिन औस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस हदीस को बयान करते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसे सजदे में गए, हसन या हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पीठ पर आकर बैठ गए। छोटे बच्चे क्या करते हैं, वो एक सरीके के नहीं रहते, वो कूदते रहते, उनका काम है कूदना। इसलिए अक्सर लोग बोलते हैं कि मौली साहब मेरा बच्चा बड़ा बदमाश है, बदमाश नहीं, बदमाश है, बदमाश का है, बदमाश है। अरे वो बच्चा है तो बदमाशी करेगा ही, क्या बूढ़े होने के बाद बदमाशी करेगा, जवान होने के बाद करेगा, वो बच्चा है वो करेगा। तो हसन और हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दोनों में से कोई थे, मगरिब या इशा की नमाज थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में गए, वो पीठ पर आकर बैठ गए। आप इस पर गौर कीजिए, इस पॉइंट पर, घर के अंदर भी हमारा बच्चा है। अगर कोई औरत नमाज पढ़ रही है या कोई आदमी नमाज पढ़ रहा है, बच्चा अगर पीठ पर आकर बैठ जाए तो हम और आप क्या करते हैं, पहले चूटी काटते हैं नमाज में, उसके बाद फेंक देते हैं। तो वो बच्चा कोने पर भी चला जाता और रोता मम्मी मम्मी, जुमले बगैर कीजिए, वहां उसको चूटी कटी, वहां हमने फेंक दिया, और वही कोने से किसको किसका नाम ले रहा है, मम्मी। बेटा आप अपनी अम्मी को बदलेंगे दूसरे की अम्मी से? नहीं, क्या मोहब्बत, नहीं। अच्छा पापा को बदल दें क्या, पापा बदल दें? नहीं, मेरे पापा, क्या मोहब्बत है। अब गौर कीजिए, और आजकल एक अंदाज और भी हो गया है, अब लोग अब्बा नहीं बोलते हैं, क्या बोलते हैं आजकल लोग, अब्बा नहीं बोलते हैं, क्या बोलते हैं अपने अब्बू को, पापा। पापा जानते हैं, और पापा बिस्किट है खाने वाला, अब्बा को बिस्किट बना के खा रहा है, और अम्मी को क्या बोलते हैं लोग, अम्मी को मम्मी, अम्मी क्या बोलते, मम्मी। और मम्मी का माना मालूम है आपको, लाश, जो फिरौन की लाश है मम्मी बन के म्यूजियम में रखी हुई है। मेरे भाइयों बेचारी अम्मी अभी जिंदा है और आपने अभी से उनको लाश बना दिया, बोल बोल के मम्मी नहीं बोल, अम्मी। और माँ, ये माँ जो है ना, माँ उस लफ्ज में जो प्यार है मोहब्बत है, हर एक को वह नसीब नहीं होता। आजकल लोग माँ की तारीफ में बहुत कुछ बोलते हैं, लेकिन बेचारे बाप की कोई तारीफ नहीं करता। और याद रखिएगा, बाप धूप में जलता है, माँ चूल्हे पर जलती है, तब औलाद पलती है। वैसे औलाद पल जाएगी, बहुत पापड़ बेलने पड़ते हैं। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक कैसा है बच्चे लोगों के साथ, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में गए, वो आकर बैठ गए, लंबा सजदा हुआ, बड़ा लंबा सजदा। एक सहाबी थे शद्दाद बिन औस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनको रहा ही नहीं गया, नमाज ही में उठ के ताक लिया। अब आप लोग मत ताकिएगा नमाज ही में उठ के कि मौली साहब इतना लंबा सजदा काहे कर रहे हैं, ऐसा मत कीजिएगा आप लोग। उन्होंने ताक लिया,
और जब ताक लिया तो तसल्ली हो गई कि छोटे मियां नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पीठ पर बैठे हुए हैं। इससे यह पता चला कि हम और आप बच्चे लोगों के साथ बच्चे बन के रहें, उनके चच्चे बन के न रहें। और बच्चे लोगों का दिमाग चच्चे से भी बड़ा है और कंप्यूटर से भी ज़्यादा तेज़ है। ये मोबाइल फोन जानते हैं आप, छोटे बच्चे के हाथ में मोबाइल दे दीजिए तो रोना बंद, और बड़े बच्चे के हाथ में मोबाइल दे दीजिए तो रात भर सोना बंद। और इसमें लॉक लगा दीजिए आप मोबाइल में, मोबाइल में लॉक लगाइए, पासवर्ड डाल लीजिए, और आप इस तरह कीजिएगा, इस तरह पीछे से आके देखता रहेगा, बाबा अब्बू देख लिया, और उसको दीजिए, ले बेटा ले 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 खोल, आपको खोल के बता देगा, है कि नहीं। वो दिमाग का बहुत तेज है बच्चा। इसलिए अल्लाह के वास्ते बच्चों के साथ बच्चे बन के रहिए, चच्चे बन के मत रहिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में हैं और वो प्यारा सा बच्चा ऊपर बैठा हुआ, लंबा सजदा हुआ। अब जब नमाज खत्म हो गई तो लोगों ने पूछा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज आपने बड़ा लंबा सजदा किया। कुल्लु ज़ालिका लम यकुन वलाकिन इब्नी इर्तहलनी फकरहतु अन उअज्जिलहु हत्ता यक्ज़ी हाजतहु। ऐसी बात नहीं, ये मेरा बेटा नवासा मुझे सवारी बना लिया, मैं ऐसे ही रहा ताकि वो कुछ फ़ायदा उठा ले। इससे यह पता चला जब हम और आप अपने घर पर जाएं तो अपने बाल बच्चों के लिए घोड़ा बन जाएं। बेटा पीठ पर बैठ, बेटी आओ पीठ पर बैठो, और उसको घोड़ा बन के घुमाइए। यह है बच्चों के साथ प्यार। आजकल कितने माँ बाप ऐसे हैं, बच्चों को बोलता है इधर आ पगला कहेगा, कितने माँ बाप है पागल कहेगा, बच्चे को पागल मत कहिए, शैतान कहेगा, शैतान शैतान मत बोलिए, मत बोलिए, बद्दुआ मत दीजिए, बद्दुआ मत दीजिए। बच्चे को दुआ भी लगती है, बच्चे को बद्दुआ भी लगती है माँ बाप की, कभी बदुआ मत दीजिए। प्यारे अंदाज से बात की बाबू, और जब बच्चा मस्जिद में आ जाए तो उसको और प्यार कीजिए, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चे को मस्जिद में लेकर आ रहे हैं। याद रखिएगा, कुछ मस्जिद के मुतवल्ली साहब तो ऐसे हैं कि मस्जिद को गुलाम और मौलवी को लौंडी बना लिया है। कुछ मस्जिद के मुतवल्ली साहब तो ऐसे हैं, अगर कोई बच्चा मस्जिद में आएगा तो असल में बुढ़ापे ही में मुतवल्ली बनते हैं। सब चूहे खाकर बिल्ली हज को गई है, जब सब कुछ खत्म हो गया है, एक हज पढ़ लिए, कुर्ता पजामा उजला वाला, जरा सा दाढ़ी बढ़ा लिए, और वह जरा सी लाठी, मुतवल्ली साहब है सलाम अलैकुम, मुतवल्ली साहब सलाम अलैकुम, सलाम अलैकुम। तो बच्चे लोग गांव घर के क्या है, वैसे दादा चाचा उसको ढूंढ के रखते हैं और पिनकाते रहते हैं। तो जैसे वो बच्चे लोग आए और चिल्लाया और दौड़ रहा है, इधर से भाग रहा उधर भाग रहा, रे किसका बेटा है ये, किसकी बेटी है, कौन लाया। अब वो बच्चे फिर आते नहीं, नहीं आते। बच्चों से प्यार कीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चों को लाते थे, मस्जिद दिखाते थे। अगर आज हमारी मस्जिदों में बच्चों की आवाज अगर नहीं आ रही है तो कल के नमाजी नहीं मिलेंगे, कल के यही नमाजी बनने वाले हैं। इसलिए बच्चों को मस्जिद में लाइए, आने दीजिए, रोने दीजिए, खेलने दीजिए। अरे वो मोबाइल में बहुत सारा गेम छोड़कर आ गए हैं। बच्चे लोगों का गेम जानते हैं आप लोग, डोरीमोन जानते हैं, डोरीमोन बउआ मालूम है आपको, डोरीमोन नहीं मालूम है, सही है, मोटू पतलू बउआ मालूम है आपको, हे बाबू मालूम है, मोटू पतलू डोरीमोन है ना, ये गेम छोड़कर आए वो मस्जिद में। तो उनसे प्यार कीजिए, प्यार कीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बच्चे को मस्जिद में लाते थे, ये जब आज मस्जिद में आएंगे तो कल के नमाजी बन जाएंगे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक ऐसा है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक तो ऐसा है पागल लोगों के साथ। सही मुस्लिम किताबुल फजाइल हदीस नंबर 2326, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रास्ते से जा रहे हैं, एक पागल औरत ने कहा, सुनिए ना, अगर हमें और आपको कोई पागल मिल जाए तो ही पगला। कितने लोग ढेपा मारते हो, ढेला
सिटी, पगला कभी भी नहीं। जिनका दिमाग खराब है ना, अल्लाह ने उनके अकल को ले लिया है, कभी उनसे मजाक मत कीजिए, मजाक मत कीजिए। हो सकता है उनका दिमाग अल्लाह ठीक कर दे और आपके दिमाग को ले ले। कितने लोग मजाक उड़ाते हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक ऐसा, एक औरत ने कहा सुनिए ना, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए, कहा या उम्मा फलां, ए फलानी औरत का चाहिए, वो रास्ते ही में रोक ली। कहा है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रास्ते के किनारे में गए और पूछा क्या बात है, काहे रोक रही हो, क्यों बुला रही हो। बोले मुझे कुछ काम है। अब पागल लोग ना, जब उनका दिमाग कभी सही होता तो इतनी अच्छी अच्छी उर्दू में बात करेंगे कोई हिसाब नहीं, बहुत प्यारी प्यारी बात करेंगे। उस वक्त आपको लगेगा अरे यार ये तो बहुत बड़ा होशियार आदमी है। तो बुलाए, सुनिए ना, सुने, गए कोने में खड़े, बहुत देर तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोड पर ही खड़े रहे, यानी रोड के किनारे खड़े रहे, जब तक उस औरत को इत्मीनान नहीं हो गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं छोड़ा, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से हटे नहीं। इससे एक बड़ा मसला निकला, अगर अपने समाज में कोई पागल आदमी है, चाहे मर्द हो या औरत हो, हम और आप उसका मजाक न उड़ाएं। मेरे भाई हो, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक तो ऐसा है कि गैर मुस्लिम भी उनके यहाँ मेहमान आते हैं। आज हमारे और आपके यहाँ कोई गैर मुस्लिम मेहमान नहीं आता। सही मुस्लिम किताबुल अशरफ हदीस नंबर 2063, एक गैर मुस्लिम हिंदू नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ मेहमान आया, आज अपने यहाँ को नहीं आता। हमारा अखलाक वैसा नहीं है, हमारा किरदार वैसा नहीं है, हम मिलते नहीं हैं, हमने दुश्मन समझ लिया है। जी नहीं, हम उनके दोस्त हैं, वो हमारे दोस्त हैं। तो क्या हुआ, आया मेहमान, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूध पिलाया, एक बकरी का पी गया, दूसरी बकरी का पी गया, तीसरी बकरी का पी गया, जब पी गया तो चौथी बकरी लाओ। अल्लाहु अकबर, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक देखकर, अब इस पर रुकिए, हमारे यहाँ अगर कोई मेहमान आया और ज़्यादा खाए, कोई ज़्यादा नहीं खाता पेट से, अगर उसने 5 रोटी खा ली अथवा गोश्त खा लिया तो हम सबको बोलते हैं पेटू है। और अगर मौलाना लोग 1 रोटी ज़्यादा खा लिए तो लोग अल्लाह अल्लाह ने बोलते रहे बाप रे बाप, कितना खा रहे हैं मौलाना से, देखो कितना पेट निकला हुआ है, मजाक उड़ाते हैं। तो जब हम लोग बोलते हैं कि अरे मौलाना लोगों का इतना पेट निकला है, तो आप भी अपने बेटे को मौलाना बना दीजिए। अरे मौली साहब, तो फिर कहाँ से खाएगा। अरे मौली साहब अभी जहाँ से खा रहे हैं, आपका बेटा भी वहीं से खाएगा, सुभानअल्लाह। तो ये जो मेहमान हमारे घर पर आते हैं और अगर कुछ खाते पीते हैं तो हम और आप शिकायत ना करें, अरे छट गया, कहाँ से आ गया था, पूरा ख़त्म हो गया, अरे बहुत खाए भाई, बहुत खाए, पूछिए मत। जी नहीं, खिलाइए, अल्लाह ने आपको दिया खिलाए। अल्लाह हम मेरे रिस्क की बरकत न चली जाए, अल्लाह हम मेरे रिस्क की बरकत न चली जाए। 2 रोज़ से घर में कोई मेहमान नहीं है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खिलाया पिलाया, सुबह के वक्त वो आदमी मुसलमान हो गया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक देखकर। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया लाओ दूध पिलाओ, एक बकरी का पी गया, दूसरी बकरी लाओ पिलाओ, नहीं पी रहा है, नहीं पी रहा है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया देखो बंदा जब मोमिन बन गया तो उसके पास 1 आंत हो गई, और जब तक वो इस्लाम पर नहीं था तो कितना पी रहा था, खा रहा था। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक है। मेरे भाइयों, अपना अखलाक अच्छा बनाओ। जब तक हम और आप अपना अखलाक अच्छा नहीं बनाएंगे तो मसला गड़बड़ हो जाएगा। गैर मुस्लिमों के साथ भी हम और आप दोस्ती करें, यानी उनके काम आएँ, उनकी परेशानी दूर करें। अगर कोई गैर मुस्लिम है, हिंदू है, कोई भी है, वो हमारा भाई है। अगर खून की ज़रूरत है तो हम खून देंगे, परेशानी में है तो हम उनको परेशानी से निकालेंगे, और यही इस्लाम की तालीम है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहूदी नौकर को देखने के लिए उनके घर जाते हैं। क्या हम और आप हॉस्पिटल जाते हैं, भैया कैसे हो, बहनी कैसे हो, अरे बाबू कैसे हो, अब हॉस्पिटल चले जाइए, सबको पूछ लीजिए। ऐसा नहीं सिर्फ अपने लोगों को पूछने का, समझो, आपका इतना पूछना ही तसल्ली है। भाई कैसे हैं बाबू, ठीक हो ना,
अरे बहनी घबराना नहीं, अल्लाह सब ठीक कर देंगे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिलने के लिए आते हैं। सही बुखारी किताबुल जनाज़ हदीस नंबर 1356। यहूदी नौकर है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ काम करता है, वो बीमार पड़ गया। जब बीमार पड़ गया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखने के लिए गए, जबकि वो मुसलमान नहीं है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गए, फ़क़ादा इंदा रासिही, तो वहाँ जाने के बाद उसके सर के पास जाके बैठ गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सर के पास जाकर बैठ गए और उसके बाद खैर खैरियत पूछा और उसके बाद इस्लाम पेश किया, क्योंकि हो सकता है रूह निकल जाए। तो ये मोहब्बत और प्यार, तो वो लड़का जो है अपने अब्बा की तरफ देखा तो अब्बा ने कहा तो अबुल कासिम, अरे बात मान ले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मान ली, यानी इस्लाम कबूल कर लिया। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अनक़ज़हु मिनन नार, सब तारीफ अल्लाह के लिए जिसने इसको आग से बचा लिया। इससे यह पता चला मेरे भाइयों कि हम और आप गैर मुस्लिमों के साथ अपने ताल्लुकात अच्छे बनाएं, जब बनाइएगा तो हमारे अखलाक से वो मुतासिर होंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक तो ऐसा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के बाद लोग कलमा पढ़ लेते हैं, और हमारा और आपका अखलाक ऐसा है कि हमसे मिलने के बाद लोग भाग जाते हैं, मिलने का नहीं, उनसे जाने का नहीं। मेरे भाइयों नहीं, अपना अखलाक अच्छा बनाइए। बस एक दो बात बयान करके मैं आपसे रुख्सत हूँगा। सही मुस्लिम किताबुल जुमा हदीस नंबर 868। ज़िमात अज़द शनुआ यमन के रहने वाले हैं। ज़िमात झाड़ फूक जानते हैं। आज अपने समाज में झाड़ फूक वाले की बड़ी इज्जत है, या डॉक्टर साहब की इज्जत है, या झाड़ फूक करने वाले की बहुत इज्जत है। झाड़ फूक करने वाला जितना पैसा मांगे हम और आप उतना पैसा देते हैं, देते कि नहीं देते? अरे बाबा है, बाबा है, बाबा है, तो कितने लोगों के पैसे उसमें बर्बाद है। ज़िमात मक्का आए, जब मक्का आए तो मक्का वालों ने उड़ा दिया, अरे मोहम्मद से मिलना नहीं, मोहम्मद से मिलना नहीं, मोहम्मद से मिलना नहीं। तो ये उड़ाने वाले लोग हर जगह पाए जाते हैं, उनसे मिलना नहीं, उनसे मिलना नहीं, उनसे मिलना नहीं। तो ज़िमात क्या हुआ, उनके अंदर ख्वाहिश पैदा हुई, अरे मिलते हैं, मिलते हैं, मिलते हैं, देखते हैं क्या होगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिले और मिलने के बाद कहा या मोहम्मद इन्नी अर्की मिन हाज़िहिर रीह, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं झाड़ फूक जानता हूँ, सुनने में आया कि आपके ऊपर कुछ असर हो गया, मैं छुड़ा दूँ, कुछ असर हो गया मैं देख लूँ। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्लला व मन युज़लिलहु फला हादियला व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीकला व अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बाद। ये पढ़ा, अब इसका तर्जुमा किया, सब तारीफ अल्लाह के लिए, हम उसी से मदद मांगते हैं, उसी की तारीफ बयान करते हैं। अल्लाह जिसको सीधा रास्ता दिखा दे कोई गुमराह नहीं कर सकता, और अल्लाह जिसको गुमराह कर दे कोई सीधे रास्ते पर नहीं ला सकता। अकेला सच्चा माबूद अल्लाह है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। ज़िमात ने कहा आई दा लिया कलिमात का हौला, फिर से पढ़िए, तीन मरतबा पढ़वाया। अगर आज मौली साहब से कोई मसला तीन मरतबा पूछ ले कि मौली साहब समझ में नहीं आया, फिर समझाइए, फिर समझाइए, फिर समझाइए, मेरे पास टाइम है क्या, दिमाग कहाँ है तेरा, कैसे बात कर रहा। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मसला तीन मरतबा समझाया। और याद रखिएगा, जो कोई तहकीक करता है, रिसर्च करता है, जाता है, देखता है, उसका दिल खुल जाता है। यही ज़िमात गए थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इलाज करने, उसके बाद कहते हैं लक़द समितु क़ौलुल कहनती व क़ौलुस सहरती व क़ौलुश शुअराई फ़मा समितु मिसल कलिमातिक हाउला लक़द बलगना नाउसल बहर हाते यतकौबाये करल इस्लाम। मैं शायरों की बात जानता हूँ, जादूगरों की बात जानता हूँ, काहिनों की बात जानता हूँ, सबकी बात जानता हूँ, लेकिन आपकी बात तो ऐसी है दिल की गहराई में उतर रही है, दिल में उतर रही है, हाथ आगे बढ़ाइए, मैं मुसलमान होने को तैयार हूँ। गए थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इलाज करने, अल्हम्दुलिल्लाह अपना इलाज करवा के आ गए, यानी कलमा पढ़ लिया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। मेरे भाइयों, इससे यह पता चला हमें और आपको भी अपना अखलाक ऐसा बनाना पड़ेगा कि लोग हमें देखकर कलमा पढ़ ले। लेकिन हम और आप अच्छे अखलाक वाले हैं। अब एक जुमला बोलता हूँ, कौन समझ पाते हैं। हम अगर दुकानदार हैं, अब देखिए मुस्लिम दुकानदार अकड़ के बात करता है, मुस्लिम दुकानदार अकड़ के बात करता है और पकड़ के पैसा लेता है। आ रही उर्दू समझ में? मुस्लिम दुकानदार अकड़ के बात करता है, पकड़ के पैसा लेता है, और गैर मुस्लिम दुकानदार
आदाब से बात करता है और अदब से पैसा लेता है। अरे भाई, मुस्लिम दुकानदार अकड़ के बात करता है, पकड़ के पैसा लेता है, दोबारा आवेगा कि नहीं आवेगा? और गैर मुस्लिम दुकानदार आदाब से बात करता है और अदब से पैसा लेता है। मेरे भाइयों, हम और आप अपनी दुकानों के जरिए लोगों का दिल जीत सकते हैं। हमारा कारोबार सही होना चाहिए। हम झूठ ना बोलें, बेईमानी ना करें, चूना ना लगाएं। आजकल चूना लगाने वाले लोग बहुत पाए जाते हैं, जानते हैं? चूना लगाना, इसकी टोपी उसको पहना दिया, उसकी टोपी उसको पहना दिया। जब तक हमारे और आपके अखलाक अच्छे नहीं होंगे, हम किसी का दिल जीत नहीं सकते हैं। अभी जो माहौल चला हुआ है, इसमें बेहतर यही है, हम लोगों की सेवा करें, लोगों की सेवा करें, लोगों की मदद करें, लोगों के पास जाएं, दीन धर्म नहीं देखने का, इंसानियत की सेवा करें। और जब सेवा करेंगे तो ऐसे ऐसे लोग पैदा होंगे। आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब हैं, मुसलमान नहीं हुए लेकिन इस्लाम का साथ दिया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया। फिर इसी तरह वरका बिन नौफल है, नेक आदमी थे। इब्न उद्दगना नेक आदमी थे, जबकि ये लोग मुसलमान नहीं हुए लेकिन इस्लाम का साथ दिया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दिया। तो आज भी अपने यहाँ कितने गैर मुस्लिम भाई हैं, आप उनको दावत दीजिए, उनसे मिलिए, उनसे काम कीजिए, उनसे काम करवाइए, आपको वो साथ देंगे। साथ देने वाले मौजूद हैं, लेकिन शर्त है हमारा अंदाज बहुत प्यारा होना चाहिए। प्यारे अंदाज से हम और आप बात करें, जितना ज़्यादा प्यारे अंदाज से बात करेंगे उतना ज़्यादा फ़ायदा है। तो मैंने जो बातें आपसे कही, अब मैं आखिरी बात की तरफ आऊँगा। ये बताना मकसूद है, जब तक हम खुद नहीं बदलेंगे, दूसरों के बदलने से कुछ नहीं होगा, हमको बदलना पड़ेगा। ये सब वाक्या सुन के हमको अपने ऊपर अप्लाई करना पड़ेगा। जी, मुझे पक्का सच्चा मुसलमान होना है। आज सब मुसलमान पक्का मुसलमान हो जाए, दुनिया की कोई ताकत उसे हिला सकती है? नहीं हिला सकती। हम और आप कच्चे हैं, कच्चे हैं इसलिए कोई भी हिला देता है। अगर हम और आप पक्के रहें तो कोई हिला नहीं सकता। इसलिए अहद करके उठिए। अल्हम्दुलिल्लाह, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक तो ऐसा है, सदका खैरात करते हैं। आज अपने यहाँ क्या सदका खैरात वाला, अरे आप पैसा दे देंगे तो मेरा घट जाएगा, और जमा कर करके रखे हैं, क्या कब्रिस्तान में ले जाएंगे वो जो पड़ते लाश को जो उड़ाते ना कफन, तो क्या कफन के अंदर हम और आप वो करेंगे, जेब लगा लेंगे और पैसा उसमें घुसा घुसा के कब्रिस्तान ले जाएंगे? साफ धरा का धरे रह जाएगा मेरे भाई हो। इसलिए सदका खैरात कीजिए, अल्लाह के रास्ते में दीजिए। जो कोई सदका खैरात करता है, अल्लाह के रास्ते में देता है, तो अल्लाह उसके माल को बढ़ा देता है, और अल्लाह ताला उसके माल को इतना बढ़ाता है कि वो सबसे आगे निकल जाता है। इसलिए जो बातें मैंने आपके सामने रखी है, मेरी आवाज़ भी अब साथ देना छोड़ रही है क्योंकि गला अभी ख़राब होता जा रहा है, ठंडी काफ़ी लग गई। तो बताना ये था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अखलाक घर में अच्छा है, बच्चे लोगों के साथ अच्छा है, पागल लोगों के साथ अच्छा है, पड़ोसियों के साथ अच्छा है, फिर इसी तरह दुश्मनों के साथ अच्छा है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माफ़ करते हैं, गैर मुस्लिमों के साथ अच्छा है, लेन देन अच्छा है, व्यवहार अच्छा है, जब सब कुछ अच्छा है तो रिजल्ट अच्छा है। इसलिए हमें और आपको अमल करना होगा। जब तक हम और आप अमल नहीं करेंगे, तरक्की नहीं हो सकती है। ये चंद बातें मैंने आपके सामने रखी। अल्लाह से दुआ है, अल्लाह ताला हम लोगों को कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक दे। अल्लाह जो बीमार है शिफाए कामिला आजिल अता फरमा, जो परेशान हाल है अल्लाह उनकी परेशानी को दूर कर दे। जिन लोगों ने यह मजलिस सजाई है अल्लाह उनके मीज़ान हसनात में जगह दे दे। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।